तो बात कुछ ऐसा है कि आज मैं गया दुकान और मुझे दिखा ये वाला पेड़ा, लेकिन 170 रुपए का है, मेरे पास नहीं है। राधे राधे जी, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं मिस्टर विशाल ब्लॉग। फिर मारने खाएगा तू? मैंने कुछ खाया नहीं, लेकिन प्यास लग गया है क्योंकि रोटी बनाना है तो फटाक से पानी पी लेते हैं। दरअसल वीरेंद्र भैया बेल रहे हैं और मैं सेक रहा हूँ। और ये देखिए मेरा पहला रोटी मैंने बनाया है। चुप कर बे कुत्ते। पंकज भैया बोल रहे हैं कि जल्दी बनाओ, मुझे भूख लगा है। और लोग तो बिना खाए सो गए क्योंकि बहुत लेट हो गया ना। तो इसी के साथ हमारा चिकन भी और रोटी भी रेडी है दोस्तों। अब इसको थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और खा के देखते हैं कैसा बना है। पंकज भैया ने बनाया है, अच्छा है दोस्तों।